I just wanna go to the deep end. I just wanna go. हे गाइस, कैसे हैं आप सब। अगर फ्रेंड्स आपके पास टेक्नो का स्पार्क 8 है और इस फोन में अपनी रिंगटोन वगैरह को आप चेंज करना चाहते हैं या फिर रिंगटोन पे कोई गाना वगैरह आपने डाउनलोड कर रखा है उसको सेट करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं ये मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो फ्रेंड्स उसके लिए अपनी फोन की सेटिंग को ओपन कीजिए। इसके बाद आपको यहाँ देखने को मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपको टॉप पे देखने को मिलता है आपका वॉल्यूम कंट्रोल। यहाँ पे आप सभी टाइप की आपकी जो वॉल्यूम होती है उनको कंट्रोल कर सकते हैं, जैसे कि मीडिया वॉल्यूम, कॉल वॉल्यूम, अलार्म वगैरह रिंगटोन्स होती हैं उनका वॉल्यूम आपको देखने को मिल जाता है। इसके बाद यहाँ पे बात करेंगे इंक्रीजिंग इनकमिंग कॉल्स के बारे में। ये फीचर आपका डिसेबल होगा, इसको इनेबल कर लीजिए, काफी अच्छा फीचर है। इसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि आपके नंबर पर कोई भी नंबर से कॉल वगैरह आएगी तो आपका फोन पे कोई भी रिंग होता है फोन आपका, तो पहले तो आपकी वो रिंग हल्के बोलेगी, उसके बाद वो लाउड होती जाएगी। तो इस टाइप से आपका ये वाला फीचर काम करेगा। अब आपको बताते हैं रिंगटोन आपको कैसे फाइल मैनेजर से सेट करनी है, मतलब आपने डाउनलोड कर रखी है उसको आप कैसे सेट कर पाएंगे। तो यहाँ पे तो फ्रेंड्स इस पर क्लिक करेंगे आप, सिम 1 पे रिंगटोन आपको देखने को मिलेगी, फोन रिंगटोन, इस पर क्लिक करेंगे तो आपके फोन की जो भी रिंगटोन्स है यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी। यहाँ से चेंज कर सकते हैं उनको। अगर फाइल मैनेजर से लगानी है तो उसके लिए आपको ऐड रिंगटोन देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करके आपको 3 लाइन देखने को मिलेंगी ऊपर की ओर, इस पर क्लिक करके आपको अपने फोन में जाना है। अगर फोन में डाउनलोड कर रखी है, मेमोरी कार्ड में है तो मेमोरी कार्ड पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ से अब उस फोल्डर में जाइए जिसमें आपने उसको सेव करके रखा है। मान लीजिए आपने डाउनलोड किया तो डाउनलोड में देखने को मिलेगी, तो इस पर इस तरीके से क्लिक कीजिए। यहाँ से उस रिंगटोन के लिए सेलेक्ट कर सकते हैं जो कि आपको यहाँ पे अपने रिंगटोन के लिए लगाना है। मान लीजिए ये गाना आपने यहाँ पे सेट किया था तो इसको इस तरीके से क्लिक करेंगे तो यहाँ आपकी लिस्ट में ये ऐड हो जाएगा। तो सिंपल इस तरीके से इस पर क्लिक कर दीजिए और ओके कर दीजिए, तो आपका गाना सिम 1 के लिए इस तरीके से सेट हो जाता है। सिम 2 के लिए भी ऐसे सेट कर सकते हैं। अगर नोटिफिकेशन साउंड चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ क्लिक करके उसको भी चेंज कर सकते हैं। इसको फाइल मैनेजर से सेट करना है तो यहीं क्लिक करके उसको भी सेट कर पाएंगे। तो इस टाइप से फ्रेंड इस फोन में रिंगटोन वगैरह की आप सेटिंग कर सकते हैं। नीचे की ओर आपको अदर साउंड देखने को मिलते हैं, इनको भी अपने हिसाब से मैनेज कर सकते हैं, जैसे कि डायल पे टून और आपकी स्क्रीन लॉक साउंड, चार्जिंग साउंड और इसी तरीके से टच साउंड वगैरह जो भी होती हैं आपको नीचे की ओर देखने को मिल जाती हैं। इनको भी आप चालू और बंद यहाँ से कर पाते हैं। तो इस टाइप से फ्रेंड्स आप इस फोन में रिंगटोन वगैरह लगा पाते हैं। आशा करते हैं फ्रेंड्स वीडियो काफी अच्छी लगी होगी आपको। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय एंड टेक केयर।